अस्सलाम वालेकुम गाइस। आज की वीडियो हमारी बड़ी ज़बरदस्त है, बहुत एक्साइटिंग है। आज की वीडियो है हमारी M4 राइफ़ल को ज़ीरो करने के हवाले से। अब आपके जहन में सवाल आएगा कि ज़ीरो करने से क्या मुराद है। तो सबसे पहले मैं आपको ये क्लियर करता जाऊँ कि ज़ीरो करने का मतलब ये है कि आप अपनी राइफ़ल की साइट में से जिस जगह का टारगेट ले रहे हैं, गोली भी एग्जैक्टली उसी जगह पे जाए। यानी कि आप अपनी राइफ़ल की साइट्स को उसकी बैरल या के लिहाज से कैलिब्रेट कर रहे हैं, ताकि आप जिधर देख के आप फायर करेंगे उसी जगह पे गोली जा रही होगी। और स्पेशली जब आप कोई न्यू राइफ़ल लेते हैं या बहुत अरसे यूज़ के बाद आप उसको फायर करते हैं, तो आपको एक बार राइफ़ल को ज़ीरो ज़रूर कर लेना चाहिए। क्योंकि अगर आपकी राइफ़ल ज़ीरो नहीं है, अगर आपका निशाना अच्छा भी है, तो आप फायर कहीं और कर रहे होंगे, गोली कहीं और लग रही होगी, तो उसका कोई फ़ायदा नहीं है। तो जैसा कि आप ये सामने टारगेट को देख रहे हैं, इसके ऊपर हमने जब ज़ीरोइंग स्टार्ट की, तो सबसे पहले हमारा 3 बुलेट्स का ये राइट साइड पे ग्रुप बना। उसके बाद जब हमने उसकी करेक्शन की साइड्स के ऊपर, फिर हमारा ग्रुप काफ़ी बेहतर हो गया। और सिमिलरली एंड में तमाम करेक्शंस अप्लाई करने के बाद हमारे तीनों बुलेट्स जो हैं वो सेंटर में बुलजाई पर जाकर लगे। किसी भी राइफ़ल को ज़ीरो करने के लिए आपने उसके बैलिस्टिक चार्ट को देखना है। M4 राइफ़ल का बैलिस्टिक चार्ट आपके सामने है। इसमें आप देख सकते हैं कि हमारा आम ख्याल ये होता है कि गोली जो है बिल्कुल सीधी ट्रैवल करती है और फिर ग्रेविटी के साथ नीचे आना शुरू कर देती है। हालांकि ऐसा नहीं होता। किसी भी बुलेट की इफ़ेक्टिव रेंज को ज़्यादा मौसर बनाने के लिए बुलेट हमेशा पहले ऊपर की तरफ ट्रैवल करती है और उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता नीचे आती है। 5.56 कैलिपर की अगर हम बात करें, तो उसमें अगर हम 25 मीटर्स पे ज़ीरो करते हैं अपनी राइफ़ल को, तो जिस जगह पे हम देख के फायर कर रहे होंगे, गोली 25 मीटर्स पे भी सेम उसी जगह से गुजर रही होगी और 300 मीटर्स पे भी उसी हाइट से गुजर रही होगी। इसका मतलब है कि हम 25 मीटर्स पे ज़ीरो करेंगे तो हमारा ज़ीरो 300 मीटर पे इफेक्टिव होगा। और 25 मीटर पे अगर हमने अपनी राइफ़ल को ज़ीरो किया हुआ है, तो 300 मीटर से पीछे पीछे वो कुछ ना कुछ जिस जगह को हम देख रहे हैं उससे थोड़ा सा ऊपर जाके लगेगी। उसको हम एक्सप्लेन कर लेते हैं इस चार्ट से। अगर 100 मीटर पे है हमारा टारगेट और हमने राइफ़ल 25 मीटर पे ज़ीरो किया है, तो वो तकरीबन 4 इंच ऊपर लगेगी। और 200 मीटर का टारगेट तकरीबन 7 इंच ऊपर लगेगा। 300 मीटर पे वो एग्जैक्ट उसी जगह पे लगेगा जहाँ पे हम देख रहे होंगे फायर करते हुए। और 400 और 500 मीटर जो है वो 10 इंच और 40 इंच नीचे लग रहे होंगे। सबसे पहले हम फ्रंट साइड की बात कर लेते हैं कि उसको कैसे एडजस्ट करना है। अगर आपकी गोली ऊपर या नीचे लग रही है जहाँ पे आपने टारगेट लिया हुआ है उससे, तो ये M4A4 या M16A4 की जो फ्रंट साइड है वो एडजस्टेबल होती है। तो इसके जो फ्रंट टिप है, इसको आप किसी बुलेट की मदद से या इसका एक स्पेसिफिक टूल आता है उसकी मदद से प्रेस करके रोटेट करते हैं लेफ़्ट या राइट। उससे ये अप या डाउन मूव करता है। और ये जो पीछे वाली साइड है, रियर साइड, इसका नॉब राइट साइड पे लगा हुआ है। इसको मूव करने से आपकी साइड लेफ़्ट या राइट को मूव करती है। इसको सेंटर आप लोगों ने पहले कर लेना है टोटल क्लिक्स काउंट करके। मेरे टोटल क्लिक्स 30 थे एक साइड पर राइट साइड पे जाके, तो फिर उसको मैंने 2 से डिवाइड किया तो 15 पे ला के मैंने इसको सेंटर कर दिया। लेकिन बाकी जो इसकी करेक्शन है वो हम फायर करके करेंगे। और ये जो 2 नॉब्स आप देख रहे हैं जो रोटेट होते हैं, ये CQB और प्रिसिजन फायर के लिए है। तो चलते हैं अपनी राइफ़ल को फायर करते हैं और उसके बाद उसको ज़ीरो करते हैं। और ये जो नॉब है इसको आपने ज़ीरो करते हुए Z पे कर देना है और नॉर्मली आपने इसको 300 पे रखना है। 300 से अगर आपका टारगेट बढ़ेगा तो 400, 500 और फिर घूम के ये 6 के ऊपर आ जाएगा, यानी 600। तो आपने इसको ज़ीरो करते हुए नहीं छेड़ना, सिर्फ Z के ऊपर करना है और ज़ीरो करने के बाद आपने वापस 3 पे कर देना। हमने अपने टारगेट को 25 मीटर्स पे सेट कर लिया है। अब हम पहले 3 राउंड्स का एक ग्रुप बनाते हैं और फिर देखते हैं हमारा फायर कहाँ जा रहा है। और फिर जब M4 फायर करती है तो हर तरफ खामोशी छा जाती है, ये आप देख सकते हैं। हमने अपने पहले 3 फायर कर लिए हैं। फायर करते हुए आपने अपनी राइफ़ल को बिल्कुल स्टेबल रखना है, खुद बैठ के फायर करना है, उसको स्टेबल जगह पे रखना है। सो आप देख सकते हैं कि सिर्फ 25 मीटर पे ही हमारा फायर कितना दूर जा रहा है।
तो 100 मीटर पे हम फायर करें तो ये तो टारगेट के ऊपर ही नहीं लगेगा। तो इसको हम एडजस्ट करते हैं। सो हमने अपने फ्रंट साइड को 8 क्लिक्स नीचे की तरफ एडजस्ट किया है और अपनी रियर साइड को 4 क्लिक्स लेफ़्ट की तरफ एडजस्ट किया। अब हम दूसरा राउंड फायर करते हैं और देखते हैं कि इन 3 बुलेट्स का ग्रुप कहाँ पे बनता है। एक मरतबा फिर रिपीट करूँगा कि राइफ़ल को आपने स्टेबल जगह पे रखना है, खुद आपने बैठ के फायर करना है और ट्रिगर को भी बहुत आराम से प्रेस करना है, कोई झटका नहीं मारना। यहाँ पे 2 राउंड्स के बाद हमारा एक मिस फायर हुआ और हमने दोबारा से इस राउंड को लोड करके फिर दोबारा फायर किया। तो ये आप देख सकते हैं, अब हमने उसी बुलेट को दोबारा से लोड किया है और हम अपना थर्ड फायर टारगेट के ऊपर करने लगे हैं। ग्रुप अच्छा थोड़ा सा हमारी पिछली एडजस्टमेंट के बाद ये हमारा ग्रुप बना और अब हमने फर्दर एडजस्ट किया इसको 8 क्लिक्स डाउनवर्ड तरफ। डाउनवर्ड के लिए आपने इसको एंटी क्लॉकवाइज रोटेट करना है। इसके ऊपर अप का एक एरो बन के लिखा हुआ भी होता है टुवर्ड्स क्लॉकवाइज। और रियर साइड को हमने 10 क्लिक्स टुवर्ड्स द लेफ़्ट साइड किया। तो अब देखते हैं ये सारी एडजस्टमेंट करने के बाद कि हमारा क्या रिज़ल्ट आता है। अलबत्ता ये बुलेट टिप को यूज़ करते हैं फ्रंट साइड को एडजस्ट करने के लिए, लेकिन अगर आपके पास टूल हो तो एटलीस्ट आपके ये कलर वगैरह फेड नहीं होगा, ख़राब नहीं होगा। यहाँ पे एक मरतबा फिर हमारे राइफ़ल ने थर्ड बुलेट को मिस फायर किया। इसके लिए हमें एमुनेशन को चेंज करके देखना पड़ेगा कि फायरिंग पिन में तो कहीं प्रॉब्लम नहीं है या एमुनेशन का इशू है। सो गाइस, इस करेक्शन के बाद हमारा ग्रुप ये बना है। हाइट एलिवेशन जो है वो बिल्कुल ठीक हो गई है। थोड़ा सा हमने इसको फिर लेफ़्ट की तरफ एडजस्ट किया है। इस बार हमने 12 क्लिक्स टू द लेफ़्ट किए हैं और ये फायरिंग के बाद आप देख सकते हैं चेम्बर थोड़ा सा डर्टी, लेकिन यही खूबसूरती है राइफल्स की। ये हमारा फाइनल ग्रुप बना है, बुल्स आई में है तीनों राउंड्स, बहुत खूबसूरत ग्रुप है। और अब हमारी 25 मीटर और 300 मीटर इफेक्टिव ज़ीरो बेहतरीन हो गई है। अब हमने टारगेट को 50 मीटर्स पे किया। 50 मीटर्स के हिसाब से इसको तकरीबन 2 इंच ऊपर लगना चाहिए जहाँ पे हम निशाना ले रहे हैं, क्योंकि 100 मीटर्स पे 4 इंच है तो 50 पे तकरीबन 2 इंच। तो अभी देखते हैं कहाँ लगता है हमारा फायर। गाइस, हमारे अंदाजे के मुताबिक 2 इंच बिल्कुल ठीक ऊपर लगी है गोली और हमारा ज़ीरो कंफर्म हो गया है। एंड में हमने राइफ़ल को साफ़ सुथरा करके रखना है, क्योंकि अगर हम ये नहीं करेंगे तो इस पर रस्ट लग जाएगी और राइफ़ल ख़राब हो जाएगी। तो सफाई का ज़रूर ख्याल रखिएगा। वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। थैंक यू।